हम लोग को जाम में नहीं फंसना। अगर जाम में फंसे ना भाई, बहुत बुरा फंस जाएंगे भाई, क्योंकि हम लोग को पहुंचना है वहां पे। अभी 12 नहीं बज रहे, 12 बजे के अंदर में पहुंचना हम लोग को अपनी डेस्टिनी पे। और आई हम लोग को 12 बजे पहुंच जाना। तो मैं उसी एरिया में हूँ, ये औराही थाना पड़ता है। और रुन्नी सैदपुर जो है ना, औराही थाना के क्षेत्र में आता है। और ये चेक कर या, ओ भाई साहब, एक बार भाई ये राइट काट लिया, मैं ध्यान ही नहीं दिया था। लेकिन तुम्हारे भाई को एक्सपीरियंस और नॉलेज